दाऊद इब्राहिम से जुड़े 3 ऐसे फैक्ट जिसको सुनने के बाद आपको आने वाला है खूब सारा मजा। फैक्ट नंबर 1, दाऊद इब्राहिम के भांजे अली शाह ने एनआईए को बताया है कि दाऊद इब्राहिम अपनी दूसरी पत्नी के साथ पाकिस्तान के एक पठान परिवार में रह रहा है। फैक्ट नंबर 2, दाऊद इब्राहिम की पहली पत्नी महजबीन व्हाट्सएप कॉल के जरिए भारत में अपने रिश्तेदारों से बातचीत किया करती है। महजबीन ने जुलाई 2022 को दुबई में दाऊद इब्राहिम से मुलाकात की थी। फैक्ट नंबर 3, दाऊद इब्राहिम के भांजे अली शाह ने बताया कि अब दाऊद इब्राहिम कराची के डिफेंस एरिया में गाजी बंदरगाह के पीछे रहता है।